डोलेंस कंपनी जी जी। 4 डोर का आया हुआ है, 1.5 लाख रुपए में देता हूँ। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। ये दिखा दे आपके व्यूवर्स के लिए डोलेंस कंपनी जी जी। 4 डोर का आया हुआ है, 1.5 लाख रुपए में दे दूंगा फाइनल। 1.5 लाख रुपए में हाँ, फाइनल मिल जाएगा ये। अगर दुकान पे आना है दुकान पे आके ले लो, अगर किसी को ऑनलाइन मंगवाना है तो ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर नोट कर दीजिए, जी जी। 032527400082। ये कोरियन कंपनी है, ये 140 में दे दूंगा फाइनल। 140 में फाइनल जी, जी। दे देगा। जरा ये खोल के दिखा। ये देखो इसमें ये ये डोर भी है, गेट भी है, यहाँ से भी आपको चीज कर सकते हैं। जबरदस्त ये स्क्रीन डिजिटल आप देख स्क्रीन सकते भी हो है। बिल्कुल। हाँ ये खोल के दिखा। ये देख सकते हैं माशाल्लाह फुल कमरा साइज फ्रिज आपको मिल जाएगा। ये देखिए अंदर से बस साफ सुथरा है। अच्छा इसका क्या रेट कह रहे हो? 140। 140। जी जी। लोकेशन सब कुछ समझा दें। गनी चौरंगी आना है, उसके पास सुपर जनरल अमेजोन मार्केट।